वो रहे पूछो नहीं, इसलिए तो मदद नहीं, हम इनको लेके आए तो चलो। लड़का है। लड़का है। एमएनसी वहीं बनी होगी ना सर? एमएनसी क्या वो हॉस्पिटल वालों ने कुछ किया नहीं, रेफर बना दी वैसे। रेफर, हाँ। बेबी है तो ठीक है, आप हो तो अपन तो गोवा में ले लेंगे आपको। वो कट गया है ना मैक्सिमम 10। वेट मट्टी के तो निशान दिख रहे हैं इसमें। वो कपड़ा था ना, उसका मॉडल कपड़े वगैरह कपड़े बदल दिए है ना, वो इतना की मिट्टी के निशान तो दिख नहीं रहे। आंखें देखते साफ सुथ दिख रहा है ये तो। पाउडर वगैरह उसको सप्लाई कराया ना, वही तो मिट्टी पाउडर वही तो नवाड़ी की है। बच्चे की जानकारी मिली तुमको? छोटे छोटे बच्चे ने बताया हमको कि शमशान घाट में बच्चे रो रहे थे, जैसे बताया तो हम गए 2 जन, और पत्थर हटा के देखे, वो रोने लगा। फिर उसको मिट्टी उधर उधर करके निकाल के लाया, हम घर ले आए। फिर गांव वाले को बताए कि हमको बच्चा मिला शमशान घाट में, किसने काट गया। 1 फीट था, बोला कितना गड्ढा कितना था? 1 फीट था। और कैसे क्या गाड़ रखा था? पूरा दबा हुआ था मट्टी में? हाँ, मट्टी में वो शरीर पे वो पत्थर रखा था। पत्थर पे रखा हुआ। हाँ, तो जिंदा कैसे निकला? गैप थी क्या था? गैप था, वो पत्थर के अंदर गैप था। मिट्टी आ गई साइड में, वो पत्थर को उठा ली ऐसा। कितने दिन का बच्चा होगा? बच्चे, हाँ, हमको भी नहीं मालूम कितने दिन का होगा, लेकिन वो 2-4 दिन का होगा वो बच्चे। ऐसा? हाँ। फिर क्या किया आपने? यहाँ लाए अभी हॉस्पिटल? पुलिस को बताया? हाँ, पुलिस को बताया। फिर उसने जांच करवाया अस्पताल में। फिर उसने बोला कि कुड़वानी ले जाओ, कुड़वानी लेके आया। हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया? हाँ, कर दिया। मदद के लिए आगे आए हो आप लोग? हाँ, हमारा बच्चे नहीं, इसलिए। हमारे बच्चे नहीं? कहाँ रहो? ये बच्चों कसम लियो तुमको? कहाँ दे दिया तुम? खेत में। हाँ। तो बच्चा बच्चे क्यों रो रहे? यहाँ हुआ गया 2 जन गया, बच्चे जैसे तो रो रहे, उठा के लाया वहाँ से, अथी मट्टी करके कि वहाँ से लाया। उसका मुँह में काकरा था, उसको मुँह में हड्या आंगली भर बच्चे वहाँ से लाए न हवाड़िया गाँव का कहे कि भाई बच्चा मिला, कि भाई तुम्हारा बच्चा नहीं तो तुम पाल दिखा पड़ी करा लो, खाना में खून लगा दो, खून लगा खून लगाया, अस्पताल आया। अस्पताल को कि बढ़वाने जाँच करा, भर्ती करा? हाँ, भर्ती करा। तुम्हारा बच्चा नहीं है? हाँ, और बच्चा ने हम पास में मोटा करके पानी पीने से मिलाया गया है। बच्चा न्यू बॉर्न बेबी है, लगभग 10 दिन का बच्चा है। अभी लंबी वो सांस की बीमारी हो, बुखार तेज हो, कफिंग कोल्ड लग रहा है। सर जिस तरीके से बताया जमीन में दबा हुआ था, कुछ लग सकता है सर कि कितने समय तक ये जमीन में दबा हुआ रहा हो? ज़्यादा समय वो जमीन में नहीं होगा,
आपको लग नहीं रहा है। धोखा नहीं लग रहा। तो सर क्या उम्मीद मान के चल रहे हैं? उम्मीद है कि अभी इलाज चालू होगा तो धीरे धीरे सुधार हो सकता है। गंभीर मान के चल रहे हैं सर या गंभीर मान के सामान्य? ही चल रहे हैं अभी, क्योंकि कफ एंड कोल्ड सर्दी खांसी तो ज़्यादा ही है। मेल फीमेल लड़का है।